بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله
قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني يجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد قبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله يتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخلا معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد قبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخلا معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله يتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا أخي
ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، يتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله من طرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم، وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل يا ربي تأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العلا، يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذنني أن أدخل معكم، فهل تأذنني يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك، فدخل جبرائيل معنا
تحت الكساء. فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي النبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل النضج وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مغموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مؤمنین اکرام ایک سورہ فاتحہ کے اجتماع سے تمام مرحومین مومنین مومنات شہداء ملت جعفریہ اپنے تمام مرحومین کو یاد کرتے ہوئے بالخصوص مرحوم سید قاسم حسین رضوی اپنے مرحوم سید بشارت حسین رضوی کے لیے ایک سورہ فاتحہ. خوشنودی امام زمانہ بلند تر سلوات سجاد فواں کرتے تھے سوتے سوتے سجاد فواں کرتے تھے سوتے سوتے طاقت نہ رہی زوف کے ہوتے ہوتے چونک اٹھتے تھے ہائے بابا جو روتے روتے سجاد فواں کرتے تھے پر محمد والے محمد صلوات
பரதிகள் நாரை செல்வார். कुछ तो है दर कुछ अली कुछ मुर्तजा कहने लगे कुछ तो है दर कुछ अली कुछ मुर्तजा शबे हिजरत मोहम्मद मुस्तफा कहने लगे कुछ शबे हिजरत मोहम्मद मुस्तफा डरते डरते हमने तो अल्लाह की कुदरत कहा मसाइब की एक रुबाई उसके उन मर्सी के चार बन आपकी समातों में हुजूर एक बार दूर से ना मोहम्मद वाले बन हो रह गई
पर भा शामिल करते हुए बिलखसूस मरहूम सैयद कासिम हुसैन रिजवी इब्ने सैयद बशारत हुसैन रिजवी के लिए बार सूरह फातिहा पढ़ी। तुम्हारा हूँ जालिम, सोचो जरा मैं किस
सोचो जरा मैं किसका नवासा हूँ, जालिम होगा भला न साबिर शाकिर को मार कर पछताओगे, मद्दे नजर है तुमको अगर कत्ल ही मेरा, सुन लो ये वसीयत आखिर मेरी, जरा बच्चों पर गम कीजियो कम नहीं मेरी बहनों कमर तबा, जहरा से कम नहीं मेरी बहनों कमर तबा, मरने के बाद मुझ पर एहसान की ज़ैनब के सर से बल्ब में चादर न ली दियो, ज़ैनब के सर से बल्ब में चादर न ली दियो, कलाम पेश फरमाएं पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु बर अज़मत हज़रत अबू तालिब अलैहि सलाम बुलंद तर सलावात एक सूरह फातिहा कुल मरहूम मोमिनीन मोमिनात बिलखुसूस शहदाए मिल्लत जाफरिया और मरहूम सैयद कासिम हुसैन रिज़वी इब्ने सैयद बशारत हुसैन रिज़वी और इसमें अपने मरहूमीन को भी शामिल फरमा लें और शहदाए क्वेटा को भी शामिल फरमा कर तिलावत फरमा दें। दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सलाम की चंशीर समझ सकेगा कोई क्या हुसैन का सजदा, समझ सकेगा कोई क्या हुसैन का सजदा, है सारे सजदों का क़िबला हुसैन का सजदा, है सारे सजदों का क़िबला हुसैन का सजदा,
समझ में जिस तरह मसजूद आ नहीं सकता, समझ में जिस तरह मसजूद आ नहीं सकता, समझ में आ नहीं सकता हुसैन का सजदा, समझ में आ नहीं सकता हुसैन का सजदा। कसम हुसैन की होते हुसैन को सजदे, कसम हुसैन की होते हुसैन को सजदे, जो करबला में न होता हुसैन का सजदा, जो करबला में न होता हुसैन का सजदा। है खुद में बरसर करबो बला समाए हुए, है खुद में बरसर करबो बला समाए हुए, हर एक रसूल का सजदा हुसैन का सजदा, हर एक रसूल का सजदा हुसैन का सजदा। रिजाए दे के खरीदी थी नींद हैदर की, रिजाए दे के खरीदी थी नींद हैदर की, खुदाई दे के खरीदा हुसैन का सजदा, खुदाई दे के खरीदा हुसैन का सजदा। वक्त के शेर से पहले आखिरी शेर पेश करूं, गवाह इस पे अजा है, गवाह इस पे नमाज़, गवाह इस पे अजा है, गवाह इस पे नमाज़, अभी भी जारी है मौला हुसैन का सजदा, अभी भी जारी है मौला हुसैन का सजदा। मक्ति का शेर पेश करूं, शायर अहले बैत नूर अली नूर साहब का कलाम है, हर एक सजदे अल्लाह में ए नूर अली, हर एक सजदे अल्लाह में ए नूर अली, दिखाई देता रहेगा हुसैन का सजदा, दिखाई देता रहेगा हुसैन का सजदा। बरअज़मत बीबी खदीजतुल कुबरा सलाम अल्लाह अलैहा बुलंदर सलावा, मोमिन किराम तामील हुकुम में मैंने मौला हुसैन के फजाइल के चंद शेर पेश किए, अब तामील हुकुम में ही एक कलाम के चंद शेर मजीद पेश करूं। रोजे पे मोहम्मद के बुका के सुगरा,
روضے پہ محمد کے بکا کرتی تھی صغرا خط اشکوں سے ہر لو لکھا کرتی تھی صغرا دن رات یہی ہے دعا کرتی تھی صغرا کنبہ مجھے رستا ہی بتا
बता दो सुगरा के बिलकने से लरजता अशकों के तला तुम था बेकस का सफीना रेहा फटा जाता है गम से मेरा सीना आप तमाम अज़ाज़ से दुआ फरमाए परवरदिगार आलम जनाब फातिमा सुग्रा सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में जितने भी बीमार हैं शियान हैदर करार बिलखसूस डॉक्टर रेहानवान आदमी साहब और क़िबला की वालदा मोहतरमा इस वक्त सख्त तलील हैं मौलाना हसन सफर साहब की दुआ फरमाए बीबी सुग्रा की बारगाह में परवरदिगार की बारगाह में दुआ फरमाएं कि बीबी सुग्रा के सदक़े में इन तमाम मरीजों को जल्द अज जल्द सेहत कामला और आजल अता फरमाएं बर मोहम्मद व आली मोहम्मद सलावा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فاقفز لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صلوات بھیجے محمد علی محمد پر اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما افن ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وافز لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صلوات بھیجے محمد علی محمد
आपसे दरख्वास्त करूँगा मरहूम सैयद कासिम हुसैन रिजवी इबन मरहूम सैयद बशारत हुसैन रिजवी के साले सवाब के लिए अपने भी मरहूमिन और शुहदा ख़ास तौर पर ये क्वेटा में जो कल बेगुनाह हज़ारा मजदूर शहीद किए गए इन तमाम को शामिल करके एक सूरह फातिहा पढ़कर बख्श दीजिएगा। बिस्मिल्लाह सलवात इनायत फरमा दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इससे बेहतर अंदाज में मिलकर एक बुलंद आवाज से सलवात भेज दीजिएगा। ऐजान मोहतरम दो तीन मिनट हमें दे दीजिए, उनका हक है, शुहदा का हमारे कांधों पर हमारी गर्दनों पर हक है कि उनके लिए कुछ गुफ्तगू की जाए। बहरहाल देखिए पहले भी हमने मुतअद्दिद मकामात के बरसों से एक बात कह रहे हैं कि ये सिलसिला वक्ती तौर पर जो रुकता है तो लोग समझते हैं कि अमन अमान हो गया। मसला है नहीं, अगर ये मकामी मसला होता ना तो हम कह सकते थे कि ख़त्म हो गया। पहले होता था मकामी तौर पर होता था, ख़त्म हो जाता था, किस्सा ख़त्म हो गया नहीं। इसको हमेशा से हम कहते चले आ रहे हैं आपके सामने कि ये इसको हमेशा देखिए एक बैन अवी कैनवस पर, ये जो कुछ भी हो रहा है ना आपके साथ, ये जो दुनिया में हो रहा है ना उसका इम्पेक्ट है, वो छोड़ेंगे नहीं। क्योंकि देखिए उनको सबसे बड़ी ज़र्ब जो लग रही है ना दुनिया में वो अली के शियों के हाथों लग रही है। मैं बिल्कुल आपको खुश करने वाली बात नहीं कह रहा, आप देख रहे ना दुनिया कह रहा, दुनिया में जहां भी इनको मुंह की खानी पड़ी है अली वालों के हाथों मुंह की खानी पड़ी है। ये अपने कैलकुलेशन करते थे कि हम यमन खा जाएंगे, हम शाम खा जाएंगे, हम इराक खा जाएंगे, ये खा जाएंगे, वो खा जाएंगे, सब जगह ये दंदनाते हुए आते थे। जैसे ही हमारे इलाकों में पहुंचते थे वहां इनको आटे दाल का भाव मालूम हो जाता था, फिर इन्हें मालूम होता था कि हमने दाइश बनाया, अलकायदा बनाया, सब बनाया, और उनके उन पर जो ज़मीन तंग हुई अपनी वसतों के बावजूद किसने तंग की उन पर ज़मीन, उन पर ज़मीन तंग की किसने, अली के शियों ने, अली वालों ने। तो लिहाजा ये एक मकामी झगड़ा नहीं है, पूरी दुनिया में वो चाहते हैं कि आपको आइसोलेट करें, आपको दूसरों से अलग करें, मुसलमानों से अलग करें और दबाते चले जाएँ। और ये भी बता दूँ कि पाकिस्तान में अभी चेहरों पर देखा है ना, कोई ज़ाहिर सीनों पर सांप तो लौट रहे थे ना, कि उनके जवाब में वो तो एक दो शहरों में रैलियाँ दो तीन दिन उठाते रहे। हम लोगों ने 100 सुनार की एक लोहार की करके बता दी, बताया था ना 100 सुनार की एक लोहार की, 40 पे जो हमारी रैलियां थी, जुलूस थे हमारे, और पूरे पाकिस्तान में किसी एक नहीं, छोटे छोटे गांव में, मैं तो यहाँ नहीं था ना, लाहौर में था, मैं ये देख रहा था कि लाहौर की आबादी कहाँ है भाई, इतनी मोमिन की कहाँ से आ रहे, सारी GT रोड चले आ रहे थे। तो वो सीनों पर सांप तो लौट रहे ना, मालूम है ना उनको कि इन पर कुछ भी कर लो, जब ये अपने अकीदे की बात आएगी, जब मजहब की बात आएगी, जब तशय्यो की बात आएगी, ये पूरी कौम एक साथ निकल कर आती है ना। तो ये उनको मालूम है कि पाकिस्तान के विषया कोई कमजोर नहीं है, जैसा कि वो समझ, उन्हें मालूम है। लिहाजा क्या होता है कि बहुत सारे मसाइल हैं, एक अदम इस्तेहकाम अपनी जगह कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है वो अपनी जगह, मुझे उससे बहस नहीं। मैं हमेशा कहता हूँ ये हमारे साथ जो है ये पहली बार तो नहीं हो रहा ना, हमारी तो 14 सदियों की तारीख है। हम उस वक्त तक इनका निशाना है जब तक हम आले रसूल के दामन से वाबस्ता हैं। अब कोई शिया तैयार है इस बात पे कि आले रसूल के दामन को छोड़ दे तो भाई चला जा तू अमन से रहेगा, लेकिन ये बता दूं कि अमन से फिर भी नहीं रहेगा, क्योंकि दुनिया जिस तरफ जा रही है वहां अमन से रहने वाला अब कोई आदमी बचने वाला नहीं है दुनिया में। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। तो वो हमेशा बुजदिल दुश्मन क्या ढूंढता है, बुजदिल दुश्मन सॉफ्ट टारगेट ढूंढता है ना, कि हम लोग तो ये नहीं कर सकते ना। आप बताइए इंसाफ से कि शियों पे कितना जुल्म हो जाए, आपको कभी इख्तियार मिल जाए, खुदा ना खास्ता कभी कोई शिया ऐसा कर सकता है कि किसी मस्जिद में धमाका कर दे, कर सकता है किसी, अरे मंदिर में नहीं करेगा, चर्च में नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा ना। हम लोग नहीं कर सकते ना, हम औरतों बच्चों को मार सकते हैं, नहीं मार सकते हम मजदूरों को इस तरह, बेचारे मजदूर क्या हो, किसी भी कौम का मजदूर हो भाई, कर सकते हैं मजदूर के साथ ऐसा, नहीं कर सकते। हम उसके मानने वाले हैं जो गैर मुस्लिम मजदूरों को भी अनाज पहुंचाता था, खाना पहुंचाता था मेरा मौला रात की तारीकी में। लिहाजा परवरदिगार आलम की बारगाह से बिल्कुल मायूस ना हो, मायूसी कुफ्र है, हमारे लिए तो बिल्कुल ही कुफ्र है। इतना कुछ करने के बाद ये हमारा बाल भी बेका नहीं कर सके, ये चाहते थे हमें हमारे रास्ते से हटा दें, अगर हमारी मजलिसें कम हो गई तो ये जीत गए, हमारे जुलूस कम हो गए तो ये जीत गए, अगर हमारी मजलिसें भी बढ़ गई, जुलूस भी बढ़ गए तो कौन जीता भाई, हम जीते ना, मरना तो है, देखिए मरना है, कौन बचेगा हम में से, एक भी नहीं बचेगा, हमें मारने वाला भी मर जाएगा, हम भी मर जाएंगे। लेकिन एक होती है सुर्ख मौत, क्या कहते हैं इसको, सुर्ख मौत,
تشیع میں سرخ موت کی اہمیت ہے, شہادت کی اہمیت ہے. انشاءاللہ اللہ میرا یقین کامل ہے, ہمیشہ یقین کامل ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتے ہمارا, یہ جان جانی ہے. اس سے اچھی کوئی راستہ نہیں کہ حسین کے راستے میں چلی جائے, لیکن بزدلوں کی طرح نہیں جینا ہے. بزدلی اور چیز ہے, صبر اور چیز ہے. بزدلی ایک الگ چیز ہے, وہ خیر موضوع الگ ہے. ہمارا تو ہمیں اس علیہ السلام کی مجلس پڑھنا ہے, لیکن ہم کیا کریں, ظاہر ہے کہ کل ایک ثانیہ ہوا ہے, میں کیسے اس کو نظر انداز کر دوں, ان کو خراج عقیدت بھی نہ پیش کروں ان بیچارے مزدوروں کو, تو چاہے وہ کسی بھی اس کے ہوتے. جب ہم اے پی ایس اور ان کے سب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں, دیگر مرنے والوں کو بے گناہ, تو ہماری تو شہید ہے نا یہ, لہٰذا اگر ہم ان کی گفتگو نہیں کریں گے تو یہ ناانصافی ہوگی اور یہ بے ضمیری بھی ہوگی اور یہ بے دینی بھی ہوگی میری نظر میں. پروردگار ان تمام شہداء کے درجات کو بلند فرمائے, اور پروردگار نے اس ملک کے حالات کو بہتر کر دے. بس آپ یہ دعا کریں کہ یہ اس طرح کے ہمارے صاحبان اختیار ان کو عقل آ جائے کہ کیسے فیصلے کرنے, کیا کرنا. یہ ظاہر ہے ایک دن کا معاملہ نہیں ہے, یہ سانحہ جو ہوتا ہے ایک دن میں نہیں ہوتا, یہ 40-50 سال جو انہیں بویا ہے نا, بوجھ ہر اداروں میں جو دہشت گردوں کو اور ان کے سرپرستوں کو گھسیڑا ہے, بڑے بڑے اداروں میں تو بیٹھے ہوئے وہ فیسلیٹ کرتے ہیں دہشت گردوں کو, دہشت گرد پہ یہ کاروائیاں کرتے ہیں. ان کی مرضی کے بغیر ریلیاں نہیں اٹھتی لوگوں کی, آپ کس چکر میں, یہ محرم میں جو ریلیاں اٹھیں یہ بغیر اداروں کی مرضی کے اٹھ سکتے تھے, نکل سکتے تھے, تو بس اب آپ سمجھ جائیں کہ کھیل کیا ہو رہا ہے. لہذا گھبرانے کی ضرورت نہیں, گھبراتا وہ ہے جس کا کوئی والی وارث نہ ہو. ہمارا والی وارث ہے, ہمارے پشت پناہ ہے, ہمارا امام زمانہ ہے کہ نہیں ہے, جب ہے تو یقین ہے, تو وہ دیکھ رہا ہے نا, پہلے بھی اس نے ان مشکلات سے گرداب سے ہمیں نکالا ہے, اب بھی نکالے گا, لیکن ہمیں ثابت قدم رہنا ہے, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھنا, استقامت کے ساتھ, بہادری کے ساتھ, شجاعت کے ساتھ, جان چلی جاتی. آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ 40 سال کی بات کر رہا ہوں, عراق میں کتنے مومنین شہید ہوئے ٹوٹل, میں چیلنج کر رہا ہوں جا کے کر لیجیے گا, میں قدر متیقن بتا رہا ہوں, یقینی جو تعداد ہے وہ بتا رہا ہوں, 25 لاکھ. کتنے زیادہ ہوں گے, کم نہیں ہوگا, بڑے بڑے فیگر تو ویسے مجھے یاد ہیں, 25 لاکھ. اتنے ہی ایران میں, کتنا سا ملک ہے سیریا, شام کتنا سا ملک ہے, آبادی کتنی, آپ کی 12-13% کتنے شہید ہو چکے ہیں اب تک, 40,000. یمن کتنا سا ملک ہے, اور یمن نے تو مار مار کے بھوس بھر دیا ان کا, یمنیوں نے, حوثیوں نے, حوثی جانتے ہیں نا آپ اپنے, سادات ہیں سب, حسنی سادات ہیں, امام حسن علیہ السلام کی اولاد ہے, صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر, مارا ہے نا, کیا کر لیا. وہاں کتنے 1.5 لاکھ مومنین شہید ہوئے, اتنا سا یمن, 1.5 لاکھ. ہتھیار ڈالے انہوں نے نہیں, کیوں, حسین والا کبھی ہتھیار نہیں ڈال پا, سر کٹا دے گا, کیونکہ سر کٹانا شکست نہیں ہوتا. لہذا پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے, معبود ہمیں ثابت قدم رکھنا, ہمیں دشمنان اہل بیت کے مقابلے میں استقامت عطا فرما, اور جو تیرا وعدہ ہے کہ آخری فتح مومنین کی ہوگی, وہ فتح اتنی زندگی دے کہ اس آل سعود کا خاتمہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھیں. جتنے دشمنان دین, دشمنان تشیع ہیں, دشمنان اسلام ہیں, ان کا انجام دیکھ کے مرے, اس لیے زندگی کی تمنا کرتا ہوں با خدا, ورنہ زندگی کی تمنا کا موقع نہیں بچا, فائدہ نہیں رہا, لیکن اس لیے زندگی مانتا ہوں, مانگتا ہوں کہ ایک سب مانگا کرو, زندگی کی دعا مانگنا بھی کبھی کبھی عبادت ہے. کس لیے, معبود اتنی زندگی دے کہ ان ظالموں کا انجام اپنی آنکھوں سے دیکھ کے جائیں. جزاک اللہ, پانی کو ہی رکھوا دے, جزاک اللہ, صلی اللہ محمد امال. بس اب آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف. پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے, معبود ان مسائل کو جلد از جلد حل فرما دے, اور ہماری گلیوں میں, ہمارے شہروں میں, ہمارے محلوں میں امن و امان قائم ہو جائے انشاءاللہ کی بارگاہ میں. بارہ پھر آپ سے ایک بار درخواست کروں کہ تمام شہدا کی بلندی درجات کے لیے بلند آواز سے ایک صلوات عنایت فرما دیجیے محمد آل محمد پر. آئیے اب لے کر چلے آپ سورہ بنی اسرائیل 23 اور 24 دعایت, اور عموماً اس پہ ہم نے مجالس پڑھی ہیں, کچھ آیات ان پہ پڑھتے ہیں, خاص طور پہ ان مجالس میں جو والدین کے اصال ثواب کی ہوتی ہیں, ان کا حق ہوتا ہے کہ ان پر بات کی جائے, ان پہ گفتگو کی جائے, کیونکہ عام مجالس میں تو لوگ سنتے نہیں ہیں, متحمل ہو نہیں سکتے ان پر, لیکن یہ اس وقت ایسا موقع ہوتا ہے کہ لوگ سننے کے لیے بھی تیار ہوتے ہیں کہ ہاں بھی کچھ باتیں والدین کے حقوق سے متعلق کر لی جائیں. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اللہ کی طرف سے تم پر حکم آیا, لازم قرار دیا گیا, واجب قرار دیا گیا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کر. یہ عجیب ہے, توحید کے ساتھ, توحید کے بیان کے ساتھ متعدد مقامات پہ قرآن مجید میں اللہ کی اطاعت کے ساتھ, توحید کی اطاعت کے ساتھ والدین کی اطاعت.
وَإِذَا قَضْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. سورہ بقرہ 82 یا 83 آئے تھے. یاد کیجئے جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے اور والدین کی اطاعت کرو گے. جہاں بھی متعدد مقام پہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کی اطاعت ہے توحید, اور توحید کے ساتھ بالکل جڑی ہوئی والدین کی اطاعت بالکل. کیوں ابھی بتا دیتے ہیں. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اپنے والدین کے ساتھ نیکی سے پیش آؤ. یہ اتنے مقامات پہ مبتدا خبر کی صورت میں آیا ہے کہ قرآن مجید میں اس کے واجب کا حکم نکلتا ہے کہ خبردار, یعنی والدین کی اطاعت کے سوا اور کچھ بھی نہیں, کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے, سب منہ پہ مار دی جائے گی. لے جاؤ حج کرو, کھل کے کہہ رہا ہوں آپ سے, زیارت کرو, کربلا جاؤ, نجف جاؤ, عمرہ کرو, کچھ بھی کر لو. امام حسین بھی نہیں بخشتے اس کو جس سے اس کے ماں باپ راضی نہ ہو. یہ تو اپنے ماں باپ کا نہیں ہوا ہمارا قاضی ہوگا. ہاں ٹھیک ہے معصومین کا بھی ایک معیار تو ہے نا, کہ جو اپنے ماں باپ کا وفادار نہیں ہوا, جس ماں کے رحم سے جنم لے رہا ہے, جس باپ نے راتوں کو جاگ جاگ کے مزدوری کر کے اس کو پالا, اس کا نہیں ہمارا کہاں سے ہوگا. لہٰذا تمام عبادتوں کو اللہ نے مشروط کر دیا کس کے ساتھ؟ والدین کی, والدین کی اطاعت. اچھا پھر والدین کی اطاعت میں شرط بھی نہیں رکھی کہ والدین مومن ہو نہیں ہو, مسلمان ہو نہیں, نہیں کچھ نہیں, والدین والدین بس, کوئی استثنا نہیں, صرف ایک. کیونکہ پہلے آیت میں کیا ہے؟ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. کیونکہ پہلے اللہ کی اطاعت ہے نا, یعنی واجبات سے اگر روکے ماں باپ پھر نہیں سنو, کیونکہ اب تکراری اطاعت کس کے ساتھ؟ اللہ کی اطاعت کے ساتھ. واجبات کے علاوہ زندگی کا کوئی فعل ایسا نہیں مستحب ہو یا مکروہ, والدین کی اطاعت ساتھ ہے اس میں. یعنی کیا مطلب مستحب اور مکروہ کا جو میں نے لفظ استعمال کیا؟ یعنی مستحب فعل کو ماں روک دے تو رکنا ہے, کیونکہ ماں کی اطاعت واجب ہے, وہ مستحب ہے. روزے آ رہے ہیں نا رجب میں, مستحب روزے, ہر پیر کا جمعہ رات کا بدھ کا مختلف روزے ہیں, یہاں مستحب روزہ رکھنا. ماں کہہ رہی ہے نہیں رکھنا, مجھے تکلیف ہوتی ہے بھائی. باپ کہہ رہے بیٹا نہیں رکھنا, مجھے تو سے کہا باپ کہہ رہے نہیں بھائی اتنا ثواب ہے تو پورے سال کا ثواب ہے, رجب کے 3 روزے رکھوں گا تو وجہ سے 1 سال کا میں نے روزہ رکھ لیا. یہ میں نہیں سنتا تمہاری, نہیں گناہ ہو گیا الٹا, کیونکہ وہ روزہ تھا مستحب اور باپ کا حکم تھا واجب, ماں کا حکم تھا. اب سمجھ آئے کہ مستحب مکروہ کا کیا مطلب ہے؟ مکروہ ہے ایک فعل, اس وقت فلاں وقت میں مثلا سفر نہ کرو مکروہ ہے, زوال کے وقت میں یا جمعے کے دن, جو بھی ہے کوئی بھی کام مکروہ آپ ذہن میں لے آئیے, یہ کام مکروہ ہے. لیکن ماں نے کہا کہ بیٹا یہ کام انجام دینا میری خاطر, تو اس کی کراہت ختم ہو گئی, کراہت اس فعل کی ختم ہو گئی, کیونکہ ماں نے یا باپ نے حکم دے دیا, باپ نے حکم دیا, کراہت. یہ ہے ماں باپ کا مقام, سمجھ گئے؟ تو پہلے سے واجبات میں اطاعت نہیں کرنی. یہ دو جملوں میں نے خلاصہ بتا دیا آپ کو. یہ ہے ماں باپ. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ہمیشہ والدین کے ساتھ نیکی سے پیش آنا. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا, ان دونوں میں سے کوئی ایک یا یہ دونوں تمہارے سامنے بوڑھے ہو جائیں, ہے نا, کبھی کوئی ایک, اللہ سب کو سلامت رکھے والدین کو, ہے نا, کبھی ایک انتقال پہلے ہو گیا, ایک کا بعد میں ہوا, کبھی دونوں کا ہو گیا, لیکن ابھی ان میں دونوں کی قید لگائی جا رہی ہے. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا, تمہارے سامنے ان دونوں میں سے کوئی ایک یا یہ دونوں بوڑھے ہو جائیں, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ. اب یہاں کوئی قید ابھی تک آ رہی ہے کہ مومن ہو کہ مسلمان ہو کہ شیعہ ہو کہ سنی ہو کہ ہندو ہو, کچھ نہیں, جو بھی ہے, فلا تقل لہما اف, خبردار اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں جو بوڑھے ہو جائیں ان کو اف تک نہ کہنا, اف تک نہ کہنا. ولا تنہرہما, چے جائے کہ انہیں جھڑکو, ان سے بلند آواز سے جھڑکنا تو دور کی بات ہے, ڈانٹنا تو دور کی بات ہے, اف بھی نہ کرو. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, پانی آیا, انہیں اف تک نہ کرو. معصوم فرماتے ہیں کہ یہ جو اف لفظ ہے نا, کتنا سبک ہے, ہلکا لفظ ہے نا سبک, کسی کو اف کہہ دو کسی کی بات ہے تو کوئی وہ بھی برا نہیں مانے گا. معصوم فرماتے ہیں کہ اف سے ہلکا بھی کوئی لفظ ہوتا نا, سبک لفظ ہوتا تو اللہ اس کو نقل کرتا, اف کی کوئی اہمیت نہیں. اف بھی نہ کرو ماں باپ کے سامنے. اور ہمارے یہاں آپ جانتے ہیں کہ جو صورتحال آج کل جو معاشرے کی صورتحال ہے, اور ماشاء اللہ میڈیا نے, فاسٹ میڈیا, اس میڈیا نے جو قیامت ڈھائی ہے, یعنی یہ صرف ایک ہی چیز سکھا رہا ہے کہ ماں باپ سے جتنی بدتمیزی کرنا ہے کرو,
उनके बागी हो जाओ। तुम्हारी जिंदगी कहते हैं मैं, मेरी जिंदगी भाई, मैं जीऊंगा मेरी जिंदगी मेरी, ये सिखाया जा रहा है। पूरी नई नस्ल को सिखाई एक ही बात जा रही है कि माँ बाप की कोई हैसियत नहीं, माँ बाप को डांटो मारो पकड़ो निकल के बाहर निकालो, खुद निकल नहीं निकल तुम निकल जाओ जाओ। बेहयाई बच्चों में जो शर्म हया थी थोड़ी सी वो भी नहीं, छीन ली खत्म। तो ये बातें भी अजीब सी लगती है लोगों को बताना, कहते कहाँ की बातें कर रहे हैं मौलाना, जमाना कहाँ से कहाँ निकल गया। जब खुद बूढ़े होगा ना फिर मालूम होगा जमाना कहाँ से कहाँ निकला, जब तुम्हारे सामने तुम्हारे बच्चे बच्चियां, आगे कुछ नहीं कहना चाहता खुद ही समझ लीजिए, सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब देखिए देखिए अब देखिए तो मैं आपको बिल्कुल अकली बात समझाने जा रहा हूँ, अकली बात बताने जा रहा हूँ आपको। देखिए कुरान मजीद ने मशरूत किया ना सारी इबादतों को, क्यों किया मशरूत? वालदेन की इताअत के साथ रख दिया, वालदेन की इताअत करोगे तो कबूल होगा ना कुछ भी कबूल नहीं होगा, नमाज रोजा हज कुछ नहीं कबूल, सब मार दूंगा तुम्हारे मुंह पे, ले जाओ 25 हज कर लो, 50 बार ज्यारत कर लो, हर महीने ज्यारत करने चले जाओ, करबला चले जाओ, नजफ चले जाओ, मशहद चले जाओ, कुछ कबूल नहीं होगा अगर माँ बाप का हक अदा नहीं किया। माँ बाप का हक अदा नहीं, कुछ कबूल नहीं करूंगा। वो क्या कबूल नहीं, मासूम कबूल नहीं करेंगे। अभी मैं मिसालें दूंगा तो आपकी बात समझ में आ जाएगी, मासूमीन की मिसालें दूंगा आपको समझ में आ जाएगी कि मासूम क्या चाहते हैं अपने मोमिन से, कि अपने माँ बाप के साथ कैसे बन के रहो। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। कई मकामात पे मैंने ये बात अर्ज की है, जिनके लिए तकरार हो रही है मुझे माफ कर दें, क्योंकि बात चीजें होती ही तकरार के लिए, खासतौर पे इन मजालिस में ना माँ बाप की वजह तकरार के लिए, जैसे मसाइब के बाद इससे होते तकरार ही होते, नए मसाइब तो नहीं दूसरों की तरह जोड़ के ला सकते हम, दूसरे तो माशाल्लाह उनका फैक्ट्री है मसाइब की भी फजाइल की भी, वो उस फैक्ट्री में से पता नहीं क्या क्या निकालते रहते हैं मशीन में डाल के, हम तो ऐसा नहीं कर सकते, जिम्मेदारी वाली बात होती है। तो भाई यूरोप अमेरिका की मिसालें दी जाती है ना हुकूक की, बहुत अच्छी बात है भाई, बहुत सारे लोग आप भी अदब, कोई ऐसी बात तो रही नहीं कि अमेरिका यूरोप वोरोप किसी के लिए कोई ऐसी अहमियत नहीं, सबका कोई ना कोई वहां रहता है परवरदिगार। देखिए हिजरत के खिलाफ नहीं है, हिजरत का अल्लाह ने हुक्म दिया है, यहां तक हुक्म दिया कि दीन नहीं रोजगार के लिए भी हिजरत करते हो तो जाओ, कोई गुनाह नहीं, रोज नौकरी के लिए हिजरत जाओ चले जाओ कर लो हिजरत, बल्कि हुक्म है कि अगर एक जगह रिस्क तंग हो जाए तो रिस्क में बरकत के लिए हिजरत कर जाओ हिजरत, कोई पाबंदी नहीं, हिजरत थोड़ी पाबंदी है, कोई पाबंदी हाँ ऐसा ना हो कि लूटमार करके हिजरत ना करना, कि लूटमार करके हिजरत करो सारी कौम का माल लेके हिजरत करो, वो हिजरत नहीं होती, वो तो डकैत होते हैं भाई, इधर से उधर अपने अड्डे बदलते रहते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, आम मोमिन आम इंसान की बात कर रहा हूँ कि अल्लाह रसूल की तरफ से कोई पाबंदी नहीं, आप हिजरत कर सकते हैं, अच्छे मुस्तकबिल के लिए हिजरत कर सकते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए भेज सकते, कोई पाबंदी नहीं, हमारे यहाँ तो ऐसा कुछ है ही नहीं, बिल्कुल मासूमीन ने भी कोई, बल्कि अल्लाह की तरफ से भी कोई ऐसा हुक्म नहीं, आप हिजरत कर, जान बचाने के लिए भी हिजरत कर सकते हैं, ये भी याद रखिए, एक जगह आप मुकाबला नहीं कर पा रहे ना दुश्मन का मुसल्लत हो गया, हिजरत कर जाइए वहां से हिजरत, हाँ इस जान बचाने वाली हिजरत में फर्क है, कुछ लोगों के लिए आजादी है कि जान बचाने के लिए हिजरत करो, कुछ लोगों के लिए पाबंदी है, कुछ लोगों के लिए ऐसे, अब ये तफसील में नहीं जाऊंगा एक मिनट में दे रहा हूं आपका, कुछ लोगों के लिए इसलिए पाबंदी है कि वो लोग मुआशरे में ढारस होते हैं, अगर वो सामने से हट जाएं, वो मैदान फरार इख्तियार करें, वो फरार कर जाएं तो लोगों के हौसले पस्त हो जाते हैं, लिहाजा जो ऐसे लोग फरार हो जाएं लोगों को मुश्किलात में डाल के तो उनका कोई जवाब काबिल कबूल नहीं होता। अगर कौम तुम्हारी वजह से मुश्किल में पड़ी है तो फिर मर्द के बच्चे बनो खड़े भी रहो, फिर नहीं मिसालें दो कि यूं फलाना चला गया था तो यूं फलाना चला गया था तो मैं भी चला गया, मर्द बनो ना खड़े हो। तो याद रखिए हिजरत हिजरत में फर्क होता है, कुछ लोगों के लिए जरूरी है कि मैदान में खड़े रहो ताकि कौम का हौसला कायम रहे। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। ठीक है जनाब, तो ये बात कर रहा था मैं, यूरोप अमेरिका में जाते हैं बड़ा अच्छा निजाम है, बहुत अच्छा है भाई, हमसे तो अच्छा निजाम है ना, माने ना जो हकीकत है वो हकीकत है भाई, हमसे तो अच्छा निजाम है ना उनका, जो जो उनकी सोशियोलॉजी कह लीजिए या जो उनके सामाजिक अकदार है सोशल वैल्यूज है हमसे अच्छी है, कोई माने ना माने, मौलवी उसके ना मानने से क्या होता है भाई, देख कर आओ कानून लोगों को इंसाफ किसी हद तक मिल रहा है ना, जस्टिस है ना मुआशरे में मिल रहा है, लेकिन एक चीज पर मैं बात करना चाहता हूँ बस आपसे, कि हर चीज अच्छी थोड़ी होती है, एक चीज जो बहुत अच्छी वहां कही जाती है, बच्चों के हुकूक बढ़े वहां, बच्चों के हुकूक इतने के बच्चों को एक नंबर दे दिया जाता है, नर्सरी में याद करा दिया जाता है कि घर पे अगर तुम्हें डांटे या मारे माँ या बाप फौरन फोन करना पुलिस आ जाएगी, है ना, आप जानते मेरे को गलत बात तो नहीं कर रहा भाई, मैंने कहा आपके भी इज्जत रहते हैं मेरी भी, सबके कोई ना कोई आपको इतना दूर तो रहा नहीं है, यूरोप अमेरिका तो फासले तो सिमट गए ना, तो नंबर स्कूल में याद करा दिया जाता है,
अगर और ऐसा बहुत बार हुआ कि बच्चे तंग आए, बच्ची जो थी अपने बॉयफ्रेंड को ले, अम्मा अब्बा ने कहा ये क्या अभी तरीका, उन्हें क्या तरीका है मेरी जिंदगी, वही तो सिखा रहे ना यहाँ ड्रामों के जरिए से मेरी जिंदगी। अब जनाब ज्यादा उन्हें चिड़चिड़ की, उन्हें जनाब खून निकाला, भाई ये मेरे माँ या मेरा बाप ये सब कर रहा हो, आगे पहले वार्निंग देगी दूसरी बार गिरफ्तार करके ले जाएगी, तुम्हारी जरूरत कैसे हुई क्यों? अच्छा ये बताइए कि ये जो बच्चा है जिसको ये नंबर दिए जा रहे हैं, ये अपना अच्छा बुरा समझता है भाई? नहीं समझता ना, कहा समझता है? ये हमारे जो छोटे छोटे बच्चे अच्छा बुरा समझते हैं, नहीं समझते ना, क्या स्कूल में सब कुछ समझाया जाएगा? घर में कोई अच्छा बुरा समझाने वाला नहीं होता। लेकिन खैर चलो जी, आपने बड़ा राइट दिया, बच्चों को भी ये हक दे दिया, बच्चे को ये हक है तो घर में अगर ज्यादती हो तो बुलाए पुलिस को, माँ बाप को अंदर करा दो जाओ, बल्कि बास जगह तो वो बच्चे को ले जाएंगे, कौमी मिल्कियत हो गया, तुम्हारा है ही नहीं, तुमने हाथ कैसे उठाया बच्चे पे, ऐसे भी मुल्क है ना दुनिया में, बच्चों को ले जाते हैं, आपका नहीं है बच्चा, अब ये हमारी हुकूमत का बच्चा है, गवर्नमेंट का बच्चा है, आप नहीं पाल सकते, आप बच्चे पे तशद्दुद करते हैं, मारते हैं, ठीक है खत्म हो गई बात। अच्छा बच्चे को तो ये हक है, जो बच्चा अपना अच्छा बुरा नहीं समझता, उसको जो आप बिठा रहे हैं दिमाग में अपने तालीमी इदारों में अच्छा बुरा, वही उसके दिमाग में जा रहा है सारा कुछ। अब ये माँ बाप बूढ़े हो गए, इस पूरे मुआशरे में कोई एक नंबर बता दो जो बूढ़े माँ बाप को दिया गया हो कि जब तुम्हारे बच्चे तुम्हें छोड़ के भाग जाए या तुम्हें निकाल दें तो तुम हमें कॉल करना, हम तुम्हारे बच्चों को अंदर करेंगे, बताइए। वो माँ बाप जो पाल रहे हैं जब बूढ़े हो जाएं, कहते ना वो ओल्ड होम, भाई ओल्ड हाउस क्यों बना दिया? सवाल ये कि बच्चों को नंबर दिया था ना, तो बूढ़ों को भी तो नंबर दो कि बेटा चला गया, बीवी उसको लेके भाग गई, या बेटी बेटे को लेके भाग गई, या बेटा बेटी को लेके भाग गया, वाले चले गए छोड़ गए, हमारे जो हम नहीं पाल सकते बूढ़ों को, जाओ कोई कानून है बताइए? भाई जो अच्छे बच्चे पालते होंगे वहां भी, मैं ये नहीं कह रहा कि वहां अच्छे बच्चे नहीं है, मैं एक कानून की बात कर रहा हूं कि जो कानून बच्चों को ये नंबर दे रहा है वो कानून बूढ़ों को दे रहा है कोई नंबर? कि अपने बच्चों की कंप्लेन करना कि आज बच्चे ने डांटा, आज बच्चे ने हाथ उठाया, आज बच्चे ने घर से निकालने की बात की, आज बच्चा मुझे छोड़ के चला गया, जिस बच्चों को मैंने पढ़ाया लिखाया ये मुझे छोड़ के भाग गया, कहा भाग गया तो भाग गया, हम क्या करें? है कोई कानून? समझ गए? क्योंकि इंसान ने कानून बनाया, इंसान जो कानून बनाएगा अपने मफादात के पेशे नजर बनाएगा, जब कुदरत ने खलक किया तो कुदरत जानती है कि ये बड़ा होके क्या करने वाला है, लिहाजा इस बच्चों को पाबंद कर दिया कि तुम्हारा हर अमल उसी सूरत में काबिल कबूल होगा जब तुम माँ बाप की खिदमत करोगे। अब समझ में आ गई हमारी तफसीली मौजू है, लेकिन हमने दो चार जुमलों में तो एक बात कह दी ना, देखा ये है मशियत जिसने खल्क किया, वो जानता ना फितरत इंसानी को, ये क्या करेगा बड़ा होने के बाद, अपने बूढ़े माँ बाप के साथ क्या सुलूक करेगा, उनके साथ बोझ बन जाएंगे वो, इसके ऊपर बोझ समझेगा उनको, वो दुआ करेगा कि कब इन बूढ़ों से मेरी जान छूटेगी। भाई सब जगह की बात नहीं कर रहा मैं, एक बतौर कुल्ली बात कर रहा हूं, आप लोग समझ रहे हैं जो मैं कहना चाह रहा हूं कि मैं एक से थोड़ी के पूरे मुआशरे में ऐसा ही है, नहीं मैं तो एक बात बता रहा हूं कि अगर ऐसा हो कहीं तो फिर क्या होगा। इसलिए अल्लाह ने क्या किया, हर अमल को मशरूत कर दिया, नमाज हो, रोजा हो, हज हो, जकात हो, मजलिस हो, अजादारी हो, जियारत हो, सब सब मशरूत हो गए। किस चीज से मशरूत हो गए? जब तक माँ बाप राजी नहीं होंगे, जब तक माँ बाप राजी नहीं होंगे अल्लाह भी राजी नहीं होगा, जब तक माँ बाप राजी नहीं मासूम राजी नहीं होगा। देखिए अभी मैं जाहिर एक बड़े मरहले से गुजरा, मैं और मेरी अहलिया, अल्लाह ने करम किया, आप सबकी दुआएं मैं हर जगह शुक्रिया जरूर अदा करता हूँ, क्योंकि मेरे लिए दुआएं बहुत की लोगों ने, उन हमेशा उनका मखलूज रहा, अपने बच्चों को भी कह चुका हूँ कि देखो हमेशा सारी जिंदगी मोमिनीन के एहसान मंद रहना, और उनके जिसको कहते हैं ममनून करम रहना जिन्होंने इतनी दुआएं की तुम्हारे माँ बाप के लिए मेरे लिए, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि अल्लाह का करम है और अल्लाह के करम का सबब आप लोगों की दुआएं रही, ठीक है। तो दुआएं मशरूल में पढ़ तो नहीं सकता था, पढ़ने की ताकत ही नहीं थी, तो मैं उसको देख के वो सुनता था आवाज़, अब आजकल तो रिकॉर्डिंग है तो अच्छी चीज़ें भी तो है ना इसमें, वो अच्छी चीज़ें लोगों को इस्तेमाल करनी चाहिए, तो वो मैं वो दुआएं मशरूल जो था वो कान से लगा के सुनता रहता था, रोता रहता था हॉस्पिटल में, तो वो दुआ अच्छा दुआएं मशरूल पर मैंने पहले भी पढ़ा, लेकिन उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि दुआएं मशरूल है क्या चीज़। मैं आप लोगों को भी दावत दूंगा कि अपने मरीज के सरहाने एक बार जरूर पढ़ा करें,
और एक बार तर्जुमे के साथ पढ़ने आपका दिल चाहेगा कि आप रोज पढ़े उसको, यकीन करें मैं दिल से कह रहा हूँ। एक बार घर जाके मफातिहुल जिनान में या जिस जहां भी तर्जुमे वाली हो, राइफुल अबरार जो तर्जुमे वाला मिल जाए, दुआए मशरूल को तर्जुमे के साथ पढ़ें और इस दुआ के ऊपर थोड़ा सा वाकया भी लिखा हुआ है इस दुआए मशरूल से मुताल्लिक, ये जरूर पढ़िए। मैं वाकया बता देता हूं सबके फायदे के लिए, लेकिन गुजारिश कर रहा हूं कि एक बार पढ़ेंगे आपको अंदाजा होगा। और एक तो सुकून मिलता है कि मौत और जिंदगी का मालिक अल्लाह है ना, वो एक वक्त है, लेकिन एक सुकून जो अल्लाह नाजिल करता है वो अलग चीज है। मौत तो आनी है, इसको पढ़ने के बाद एक सुकून मिलता है। मौला का कलाम है ना, किसका कलाम है ये? मौला ने सिखाया है कि बीमारी के आलम में अल्लाह को पुकारो कैसे। अब बताता हूं कैसे, कहां बताया मौला ने, एक सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। मैं तो यही कोशिश करता हूं कि खाली नाम निहाद मौला ही ना रह जाएं हम लोग, बल्कि मौला की तालीमात भी कुछ ना कुछ लोगों को पहुंचती रहे, ताकि वो याद रखे कि मौला ने कब क्या चाहा तुमसे। ये दुआए मशरूल किसने तालीम दी है? मौला ने तालीम दी है ना। क्यों तालीम दी है, किसको तालीम दी है? मशलूल शल हुआ, इसमें मफूल है ना, इसमें मफूल है, मशलूल यानी जो शल कर दिया गया, मशलूल हो गया यानी उसके हाथ पैर शल हो जाए, उसे कहते हैं मशलूल, शल होने वाले को। एक सलावात भेजिए खाने काबा का वाकया है ये, मैंने अर्ज किया कि थोड़ा सा वाकया उसके साथ भी लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा जहां भी ये दुआ है, ये वाकया जरूर, चाहे मुख्तसर चार लाइन लेकिन लिखा हुआ है। तो इबादत में मसरूफ है, अचानक दोनों शहजादे रोते हुए आए मौला के पास, इमाम हसन इमाम हुसैन इस्लाम। क्यों रोने की वजह पूछी मौला ने, कहा बाबा खाने काबा के गिलाफ से के करीब, खाने काबा की दीवार से चिमटा हुआ एक जवान अजब दर्दनाक अंदाज में फरियादें कर रहा है, रो रहा है, और उसके हाथ पैर शल हैं, मशलूल हो गया है, शल हो गए हाथ पैर। मौला उठ के आए साथ, शल है सारे मासूम। देखिए एक बात याद रखिए कि मासूम के पास बिलकुआ वो सारी सलाहियतें हैं ना कि वैसे ही वाकयात को मालूम कर लें, लेकिन ये हमें बताने के लिए ये वाकया ऐसे आता है जैसे परवरदिगार आलम सब जानता है ना, लेकिन उसके बावजूद इम्तिहान में डालता है ताकि तुम गिला ना कर सको कि बगैर इम्तिहान में लिए हमें सज़ा क्यों दी भाई। नहीं भाई, तुम करोगे ऐसा तो सज़ा मिलेगी, वरना नहीं करोगे तो नहीं मिलेगी, ठीक है ना। तो मासूम ने सबक पूछा उस जवान के पास बैठ के, क्या हुआ तेरे साथ, क्या बात है? कहा मौला मेरी माफ़ी नहीं है, मुझे माफ़ नहीं किया जाएगा। बता तो सही आखिर हुआ क्या, वाकया बता पूरा। और भी लोग जमा हो गए तो उसने कहा मौला मैं बहुत ही बदकार जुआरी शराबी किस्म का जवान था, मेरे माँ बाप मजदूरी करते थे, मैं उनके पैसे लेके भाग जाता था, छीन लेता था उनसे पैसे, छीन लेता था, उन पे हाथ भी उठाता था, वो गिड़गिड़ाते थे फरियाद करते थे, मैं उन पर रहम नहीं करता था। एक दिन ऐसे ही मैं नशे की हालत में आया, मुझे पैसे चाहिए थे जुआ खेलने के लिए, तो मैंने अपने माँ बाप के पास जो जमा पूंजी थी छीनी है। मेरा बाप और मेरी माँ चिल्लाती रही कि हमारे पास कुछ नहीं है, अब खाने को भी नहीं है, हमारे साथ ये जुल्म ना कर, लेकिन मैं उनसे छीना। और जब मैं जा रहा था छीन कर पैसे, तो मेरी माँ तो गिर पड़ी, मेरा बाप मेरे पीछे दौड़ा, तो मैंने मुड़कर बाप को डंडे से मारा, मेरे बाप का हाथ टूट गया। उस वक्त मेरे बाप ने बड़ी बेचारगी के आलम में मुझे बद्दुआ थी कि माबूद जिस तरह इसने मेरा हाथ तोड़ा है, इसके हाथ पैर शल कर दे। और एक बात इससे पहले बता दें, नतीजा बताने से पहले, ये वाकया तो आप पढ़ ही लेंगे लेकिन मैं इसका तज्जिया कर रहा हूँ, याद रखिए एक जगह मकाम ऐसा है कि जहाँ परवरदिगार आलम बद्दुआ किसी की भी कबूल नहीं करता इंसान के हक में, माँ बाप की। माँ बाप जितनी बद्दुआएं दे ना अल्लाह कबूल नहीं करता, फरिश्तों को कह रखा है। अच्छा इसीलिए माएँ आपने देखा ना इत्मीनान से बच्चों को अपने कह दिया दफा हो जा, गारत हो जा, मर जा, ये हो जा, कर दी, क्यों? लाशौरी तौर पे हर माँ जानती है कि अल्लाह उसकी बद्दुआ कबूल ही नहीं करता, नहीं करता। ये अल्लाह कितना बड़ा करीम, आप कैसा करीम, कितना बड़ा क्या कहूं, कैसा करीम है अल्लाह कि माँ बाप की बद्दुआ औलाद के हक में कबूल ही नहीं करता, क्योंकि जानता है कि अभी ये थोड़ी देर में अभी बद्दुआ दे रही है, बाहर निकलेगा बेटा फिर इसका दिल हिलेगा, माबूद मैं सुनना नहीं, मुआखिजा ना करना, मेरा बच्चा बाहर गया हुआ है ना, नहीं सुन। लेकिन अगर सुन ले, और सुनता कब है, जिसने ये रिवायात का खुलासा, क्योंकि वक्त महदूद है ना मेरे पास, मैं जिम्मेदार हूं, मैं जो बात कह रहा हूं उसका मैं जिम्मेदार हूं। तो एक मौका ऐसा है कि जहां कबूल करता है परवरदिगार माँ बाप की बद्दुआ औलाद के, जब औलाद हाथ उठा ले माँ बाप,
खुदा ना करे, खुदा ना करे कोई शख्स जालिम इतना बड़ा जालिम बन जाए कि अपने बूढ़े माँ बाप पे हाथ उठा बैठे, बाप पर या माँ पर हाथ उठाया, तबाह हो गया। आखिरत नहीं, अल्लाह जिंदगी में इस दुनिया में उसको तबाह बर्बाद कर देता दुनिया में। और खुदा ना खास्ता ऐसा, क्योंकि तारीख में ऐसा हुआ कि जो अपने बाप या माँ का कातिल हो तो उसकी जिंदगी खत्म, पहली सजा तो ये होती कि उसकी जिंदगी खत्म कर देता था। थोड़े दिन में वो मर जाएगा, आप तमाम उठा के देख लीजिएगा, या पागल हो जाएगा, बिल्कुल पागल मर जाएगा, थोड़े दिनों में मर जाएगा। चाहे बादशाह हो, एक अब्बासी बादशाह का ऐसे ही वाकया है, उसने अपने बाप को कत्ल किया था, कभी बताएंगे तफसील, यहाँ बता भी चुके हैं अशर के दौरान किसी, तो यही हुआ था उसके साथ, थोड़े दिन में वो मर गया, उसको भी किसी ने कत्ल कर दिया, कह दिया था लोगों ने कि इसने बाप को मारा है, ये भी मर जाएगा, कत्ल हो जाएगा। खैर जनाब, एक सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हाथ अगर उठा लेगा, वो जो बेचारगी होती ना बाप की, उस बेचारगी को अल्लाह देखता है, उस मजबूरी को देखता है कि हाँ अब ये इस मकाम पर आ गया है कि अपने बाप अपने बेटे के लिए अपने बच्चों के लिए दिल से बद्दुआ कर। गदे मौला मेरे बाबा ने, मैंने सुना आते आते कान में आवाज आई, चीख रहा था, उसका हाथ मैंने तोड़ दिया था, तो मेरा बाप बद्दुआ दे रहा था, बाबू जिस तरह इसने मेरा हाथ तोड़ा, इसके हाथ पैरों को शल। कहते बस मौला, उसके बाद मेरे हाथ पैर शल हो गए, मैं अपने शहर वापस गया कि अपने माँ बाप से माफ़ी मांगूं, तो मालूम हुआ कि मेरी माँ भी मर चुकी है, मेरा बाप भी मर चुका है, अब मेरे लिए कोई रास्ता नहीं है, मुझे बख्शा नहीं जाए। तो मासूम है ना, हल्लाल मुश्किलात है ना, मौलाए कायनात है जो अपने दुश्मनों की मुश्किलों को हल करता हो हर इंसान। और ये भी बता दूं कि मौला मुश्किल हल करते वक्त दीन भी नहीं देखते थे कि इसका दीन क्या है, मुसलमान है, हिंदू है, ईसाई है, यहूदी है, बेशुमार वाकयात हैं, आप मजालिस में सुनते रहते, मदद करने में, क्योंकि अल्लाह ने बनाए, देखे जैसे अल्लाह है ना, रिस्क सबको देगा ना, रब्बुल आलमीन है, कोई उसका कलमा पढ़े ना पढ़े पालेगा सबको देगा ना, अल्लाह का रसूल रहमतुल आलमीन है ना, रहमत सबके लिए रहमत है, कोई उसको माने ना माने, उसका कलमा पढ़े ना पढ़े, वो सबके लिए रहमत। ऐसे ही जब अली को मौला बनाया है तो मौलाए कुल बनाया, कोई अली को या मौलाए कुल मानो या ना मानो कोई फर्क नहीं पड़ता, मदद के लिए उसके घर पे आओगे तो चाहे वो भी आ जाएं जिन्होंने उसके दरवाजे को, अली ने मदद की थी ना उनकी भी, समझ गए ना, पहुंच गए आखिर तक की ना सबके, तो क्योंकि मनसब, मासूम को अपने मनसब का दिफा करना है, मनसब है मौलायत का, मौलायत शियों की थोड़ी है खाली, थोड़े से तो मौलायत है कुल की, वो आलमीन का रसूल, वो आलमीन का रब, तो ये आलमीन का मौला है, याद रखिएगा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। या जज़ाक अल्लाह, अल्लाह सल अला मोहम्मद। भाई ये अलग बात है कि हम शियाने हज़रत करार का ये फख्र है कि हम हर माना में अली को मौला मानते हैं, मैं तो ये बात करूं कि मौला तो वो कायनात का है, कोई माने ना माने, लेकिन हमारा एजाज ये है कि हमने उसे मीनो अन नहीं बल्कि सर तस्लीम खम करके गदीर खुम से लेकर आज तक हमने सरताबी नहीं की, सरपेची नहीं की ना, बिल्कुल भी बिल्कुल पूरे के पूरे बैत में गए अली के, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक पूरे वजूद हमारे बैत में है, हम ऐसे अली के साथ बैत में हैं कि हमारे माँ बाप भी अली पर कुर्बान, हमारे बच्चे भी अली पर कुर्बान, हमारा घरवार अली पर कुर्बान, सब कुछ अली पर कुर्बान है। ये अलग बात है कि तबका एक ही है जो इस तरह से अली के साथ है, और वो है शियाने हैदर कर्रार का, लेकिन बतौर कुल्ली उसका मनसब क्या है, मौलाए कायनात, आप कहते हैं ना मौलाए कायनात, सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। देखिए बस मैं खत्म कर रहा हूँ, आपकी जहमत है, सलावात एक बुलंद आवाज से नायत फरमा दीजिएगा मोहम्मद आइए। बस मौला ने उसको कहा कि मैं दुआ पढ़ता हूं, तू मेरे साथ दोहराता चला जा। तो इसी तरह ये उस जमाने में होता था ना कि लोग हिफ्ज करते थे, लिखने वाले कम होते थे, बिल्कुल लिखने वाले अब जारे हरम में बैठे, कोई ना कोई इक्का दुक्का आ गया, उसने भी कान लगा दिए, लिखना शुरू किया, तो दुआएं मशहूर। मौला तालीम भी इसीलिए दे रहे कि क़यामत तक सबके काम आए ये दुआ। तो मौला ने उसका कि मैं दुआ पढ़ रहा हूँ, मेरे साथ पढ़, और अल्लाह तेरे लिए बेहतर करेगा, यानी इस दुआ के सदक़े में क्या होगा, तेरे माँ बाप उस आलम से तुझे माफ़ करेंगे, क्योंकि जब तक वो माफ़ नहीं करेंगे अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। तो ये दुआएं मशरूर मौला ने उसको तालीम दी, उसके नतीजे में वो बिल्कुल ठीक हो गया।
तो ये अब जो दूसरी बात मैं आपको आखिरी बताना चाह रहा हूं कि ये माँ बाप का वो मकाम है कि मरने के बाद भी अल्लाह ने हक दिया है नाराज होने का भी राजी होने का भी जी। इसके लिए भी जिम्मेदार हूं। आयतुल्लाह दस्तगैब शिराजी की वो हमने तो 40 साल पहले उस दर्स को सुना था पढ़ा था, लेकिन अब तो किताबी सूरत में, और मुझे खुशी भी मैंने देखा कि वो उर्दू में भी छप के आ गया किताब खानों पे, लेकिन बहुत पुरानी कल्बे सलीम किताब थी, अरबी से फारसी तर्जमा भी, फारसी से उर्दू में उसके छोटे छोटे चैप्टर बना के बहुत मोटी 2 जिल्दों में किताब थी, लेकिन खैर गुनाह ने कबीरा और कल्बे सलीम 2 किताबें आयतुल्लाह शहीद दस्तगैब शिराजी की बहुत मशहूर हुई। वो उनके दर्स थे, असल में क्या थे वो उनके लेक्चर थे जो कैसेटों पे थे, वो हम लोगों ने सुने भी थे और बाद में फिर माशाल्लाह वो किताबी सुने, तो उसमें वो पूरा खुलासा करते हैं कि माँ बाप के हुकूक का, आखिर में कहते हैं कि माँ बाप को ये हक हासिल है कि जिंदगी में आपने उनकी बड़ी खिदमत की, दुनिया से चले गए आप भूल गए, मरने के बाद बुरा बेटे को खुट्टी हो गई हमने खिदमत कर ली ना, कहा नहीं माँ बाप आते हैं भाई किसी भी शक्ल में आते हैं, उनकी रूहें आती हैं अपने बच्चों को देखने के लिए, देखते हैं हमें तो ये याद ही नहीं करता, ना कोई फातिहा पढ़ता है ना कुछ करता, हमारे लिए कुछ भी नहीं करता, हमारे नाम पे कोई एक फकीर को खाना खिला दो भाई, एक मिस्किन को खाना खिला दो, तो वो उस आलम से नाराज हो जाते हैं। माबूद हम अपने बच्चों से नाराज हैं, इसलिए कहते हैं ना माँ बाप का हक अपनी जिंदगी तक नहीं और उनकी जिंदगी तक नहीं होता, माँ बाप का हक जब तक मैं जिंदा हूँ मेरी गर्दन पे है, जब तक जिंदा हूँ। याद रखो अपनी हैसियत के मुताबिक याद रखो, किसने कहा बड़े बड़े प्रोग्राम, अरे भाई हर जुमेरात एक फातिहा तो पढ़ सकता है ना आदमी नमाज के बाद, ये जो आप देखते हैं सबके पीछे कुछ रिवायात का सिलसिला है, ये जो आप नमाजों के बाद मरहूमीन की फातिहा पढ़ते हैं ना, इसका भी आप समझ में आ गया क्या सिलसिला है, ये उसी रिवायत का सिलसिला है कि भाई याद रखो मरहूमीन को अपने, वो भी काफी होता है कि जो नमाजों के बाद शब जुमा खासतौर पर अपने मरहूमीन को याद किया जाता है, जो नहीं आता मस्जिद में घर में याद कर लिया अगर भाई, घर में पढ़ लिया अगर फातिहा, वो फातिहा किसी गरीब को मिस्किन को उनके नाम पे खाना खिला दे सवाब पहुंच जाएगा उनको, ये भी है अपनी हैसियत के मुताबिक ना कुछ तोहफे ताहफे भेजते रहो, नाराज हो जाएंगे वरना, और राजी कैसे हो जाएंगे ना से ना। अच्छा हम जब ये मजालिस पढ़ते हैं कई लोगों ने हमसे सवाल किया कि ज़ाहिर मुनकलिब हो जाते हैं बेचारे, कहते हैं मौलाना हम तो बड़े, हमें नहीं मालूम था, हमसे तो यकीन है हमें कि हमारे बाप नाराज़ गए, क्या तरीका है, तो मैं उनको फिर बताता था कि वो जैसे नाराज़ होते हैं ना मरने के बाद राजी भी हो जाते हैं, देखिए कितना बड़ा हक है माँ बाप का, मरने के बाद राजी कैसे, राजी का जाओ खिदमत करो अपने माँ बाप की, क्या खिदमत करो मरने के बाद के तरफ से, जो सदका तौबा करो उनकी कब्र पे जाओ फातिहा खानी करो, जो अपनी हैसियत के मुताबिक कर सकते हो करो, आखिर वो वक्त आता है कि माँ बाप राजी हो जाते हैं। महबूद याद रखना नाराज थे इन बच्चों से, इन बच्चों ने इतनी हमारी खिदमत की है कि हम राजी हो गए, अब तो इनका मुआखिजा ना करना, सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, यह है माँ बाप का, यह वालिदैन का। अब इसी सिस्टम को तबाह करने की आपके कोशिश की जा रही है इस पूरे निजाम, ताकि आपको बिल्कुल ऐसी गुमराही की वादी में फेंक दिया जाए, जैसे मैंने पहले मिसाल दिया आपके साथ, ये पूरा एक प्लानिंग के तहत हो रहा है ना, कि वो दज्जाली निजाम की तरफ आपको ले जाया जा रहा है, दज्जाली निजाम की, जहाँ कोई ना रिश्तों की तमीज़ हो, जानवरों का माशरा है ना, जानवरों में कोई तमीज़ नहीं, कोई छोटा बड़ा नहीं होता ना, कितनी बड़ी मुसावात है, ये जो परिंदों का झुंड जा रहा होता है ना, किसी भी परिंदे का, उधर कहो चिड़ियों का, कौवों का, इसमें कोई रिश्ता होता है नहीं होता ना, ना माँ का रिश्ता, ना बाप का रिश्ता, ना बहन का रिश्ता, ना भाई का रिश्ता, ना बेटे का रिश्ता, ना किसी का रिश्ता नहीं, कोई रिश्ता नहीं, इनमें रिश्ता कितनी देर तक होता है जानवरों में, इसीलिए फर्क है, क्योंकि एक मुझे बड़ी तकलीफ हुई थी, बहुत कोफ्त हुई थी, और मैं मुझे माजरत के साथ मुझे कराहत हो गई थी उस आदमी के चेहरे से, वो आदमी ऐसा था कहना कि माँ बाप के बारे में मैंने तकरीर की, तो आगने के बाद छोड़ो कि कौन सा एहसान करते हैं माँ बाप, वो तो सभी के पालते हैं, वो तो जानवर भी अपने बच्चों को पालता है, मैंने कहा हाँ जानवर भी पालता है, तो फिर तुम जानवर बन जाओ ना, जानवर इतनी देर तक माँ के साथ उसका रिश्ता माँ और बच्चे का होता है जब तक उसको फीड कराता है, उसके बाद महरम ना महरम नहीं होता, तो तुम भी वही बन जाओ जाओ, फिर उसको अखलाई जी मैंने क्या कहा, मैंने कहा आप समझ में आया कि जानवर में यही फर्क है, जानवर में इंसान, कि अल्लाह ने इंसानों को रिश्तों का पाबंद किया है, जानवरों को नहीं किया, जानवर में होती कोई खाला फूफी कोई महरम ना महरम होता कुछ नहीं, मैंने कहा ना इतनी देर तक बाप का भी रिश्ता नहीं होता भाई, माँ से भी उतनी देर का रिश्ता जितनी देर तक वो गिज़ा भरा उसको, क्या वो जब झुंड जा रहा है उसमें ना माँ है ना बाप है ना भाई है ना बहन है कुछ नहीं है, ये फर्क रखा, तुम जानवर नहीं हो तुम इंसान हो, हमें क्या बनाने की कोशिश की जा रही है, जानवर जहां रिश्तों की तमीज खत्म हो जाए, सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, आजादी के नाम पे, आजादी के नाम पे खींच के तो ले बेहयाई बेहयाई बे, अरे बदबख्तो तरक्की और चीज है, तरक्की करने को कब रोका है, वो तरक्की याफ्ता नहीं तुम्हारे मोमिन भाई,
कि जिन्होंने ड्रोन और नामालूम क्या क्या टेक्नोलॉजी बना के दुनिया के सामने मुकाबले पे खड़े हुए, वो भी तो या अली का नारा लगाते हैं, वहां भी तो 24 घंटे उनकी फिजाओं में कोई लम्हा ऐसा नहीं जब कहीं ना कहीं दुरूद ना भेजा जाता हो मोहम्मद आले मोहम्मद पर। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, है वो भी तो है। वो क्या खाली दुआओं पे चल रहे हैं, वो क्या खाली नारों पे चल रहे हैं। कितनी तरक्की की उन्होंने कि पूरी दुनिया डरती है घबराती है, भाई ये जिनको छेड़ा तो फौरन जवाब भी देते भाई मारेंगे पकड़ के नहीं छोड़ेंगे, तो वो भी तो अली वाले हैं ना। तो अल्लाह के बंदो, हमारे मकतब में जदा कर रहे यार अल्लाह हमारी यही तो है मकतबे तशय्यों में। इसीलिए तो इश्तिहाद का दर खुला है कि यहाँ जुमूद नहीं है, ऐसा नहीं है यहाँ पे, यहाँ तरक्की के लिए किसी ने पाबंदी नहीं लगाई, जितना पढ़ना है पढ़ो जाओ। हया और बेहयाई अलग चीज है, इल्म के मैदान में आगे जाना और चीज है। ये हया इल्म के मैदानों में आगे जाने से कब रोक रही है भाई, किसने मना किया? लोग समझते हैं ये हया जब तक बेहया नहीं बनेगा तरक्की नहीं करेगा, तो इतनी बेहयाई तो कर ली अभी तक तो कोई तरक्की की नहीं हमारे माशरे ने, और कहां तक उनकी तकलीद करते, सिर्फ बेहयाई में ही तकलीद कर रहा है, साइंस और टेक्नोलॉजी में उनकी तकलीद नहीं कर रहा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। खैर अब देखिए, मैंने आपकी जहमतों को खत्म कर दिया। आम माँ बाप का हक क्या है? आम इंसान जिनका कोई दीन ईमान भी नहीं ना, चाहे वो गैर मोमिन हो, मस वो बस गैर मोमिन थे आप मोमिन हो गए मिसाल के तौर पर ना, लेकिन उनका भी हक है, मरने के बाद भी हक है। मरने के बाद भी उनको याद रखो भाई, कार्य खैर करते रहो, वो जाने अल्लाह उनके साथ क्या सलूक करता है क्या नहीं, वो उनका काम है, तुम्हें पाबंद किया है ना ऐसा। अब मुझे बताइए कि जब आम मोमिनीन के माँ बाप का यह हक है, तो अल्लाह के बंदो जिस हस्ती को अल्लाह का रसूल अपनी माँ कहता हो, उम्मो अबीहा फातिमा, तो उम्मो अबीहा फातिमा अपने बाबा की माँ, और जिस अली को पूरी उम्मत का बाप कहता हो अल्लाह का रसूल, किस उम्मत के दो बाप हैं, एक मैं रसूल और एक ये अली, उसका कितना हक होगा और कैसे हक अदा किया? नाफरमानी की ना। अब मैं क्या अर्ज करूं आपकी खिदमत में कि जो इस तरह से नाफर, जिन्हें अल्लाह का रसूल कह रहा है कि ये उम्मत का बाप है, उसके साथ क्या सुलूक किया? उसी के दरवाजे पे आग लेकर आ गए। दो चार जुमले अर्ज करें आपकी खिदमत में, एक मसला भी हल करते चले जाएं। हदीस है ना, एक अल्लाह के रसूल की हदीस है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत व अबूहुमा अफजलहुमा। हसन हुसैन जवानाने जन्नत के सरदार हैं, और इनका बाबा अली इन दोनों से अफजल है इनका बाबा अली। मैं तालिबे इल्म के ज़माने मुझे समझ में नहीं आती थी ये बात, खैर अब भी मैं तालिबे इल्म ही हूँ, लेकिन इब्तदाई दौर की बात करूँ मुझे समझ में नहीं आती थी बात। ठीक है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सच है बिल्कुल बेशक उनका बाबा इन सर, लेकिन मैं जब करबला आती साहब कहता था करबला जैसा वाकया तो मौला के साथ नहीं हुआ ना, जैसा इमाम हुसैन के साथ हुआ। लेकिन खैर भाई, मौला अल्लाह के रसूल की हदीस है, सादिक है, अमीन है, जो कहा उसने वही है, ये तो कहते था, लेकिन समझ भी नहीं आती। लेकिन जो जो आगे बढ़ता गया पढ़ता गया फिर समझ में आया कि वाकई अली इन दोनों से मजलूम है। हुसैन के सामने एक करबला आई थी ना, एक करबला, रसूल के बाद अली के सामने हर रोज मुसलमान एक करबला खड़ी करता। अभी बताता हूँ, समझा देता हूँ बहुत आसानी से। आजकल हमारे यहाँ भी कुछ जुगादरी, कुछ बुकरात किस्म के टाइप के लोग पैदा हो गए, जिनको मसाइब के बाब में शक होता है बाज़ मकामात में। मसलन एक यही मकाम, इसी पे शक है, सब ये कैसे हो सकता है कि अली घर में हो और कोई आके बाबे फातिमा जला दे। मैं इसका अलग जवाब दे चुका हूँ, लेकिन अब मजलिस की मुनासिबत से बात कर रहा हूँ, वो मैं तफसील से दे चुका हूँ जवाब। तो ये भी एक पैदा हो गया, तो वो भी मैं बता दूँ आपके बात इसी के ज़िम्न में हो जाएगी बात। याद रखिए, ये एतराज़ करना बहुत आसान है, लेकिन ज़रा जाओ तारीख में तहकीक करो कि मसला था क्या। करबला में मेरा मजलूम इमाम जब जुलजना से नीचे तशरीफ़ लाया है ना, सैकड़ों तीर जिसमें ना, ये सैकड़ों में एहतियात कर रहा हूँ, 2000 के करीब तीरों का जिक्र है, कितना 1951 तीरों का जिक्र है। मैं एहतियात करके क्या कह रहा हूँ, सैकड़ों तीर, इतने तीर के जिस्म का कोई हिस्सा आपका तीर से खाली नहीं था, इतने तीर के जब आप जीन से ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो तीरों पर मौलक थे, जिसमें अथर
زمین سے لگنے نہیں پاتے. اس عالم میں حسین نے دیکھا کہ ایک دستہ دوڑ رہا ہے خیموں کو لوٹنے کے لیے. شمر ملون کی سربراہی میں دوڑا ایک دستہ خیموں کو لوٹنے کے لیے. اس عالم میں حسین نے چلا کر کہا, او پسرے ساتھ, ابھی میں زندہ ہوں, میرے گھر میں داخل مت ہونا, پہلے مجھے قتل کر دو, پہلے مجھے مار دو, پھر میرے گھر میں داخل ہونا, پھر لوٹنا میرے گھر کو. اور جانتے ہیں آپ کہ روک دیا, عمر سعد نے روک دیا, رک جا شمر کو. شمر کا رک جا, ابھی خیموں میں داخل مت ہونا, پہلے حسین کا سر قلم کر دے, پھر خیموں کو لوٹنا. وہ دستہ واپس ہو گیا اور شمر نے پہلے سر قلم کیا, بعد میں خیموں کو لوٹا. اب مجھے آپ انصاف سے بتائیے, حسین کو گوارا ہوا کہ کوئی اس کے سامنے اس کے گھر میں داخل ہو جائے؟ نہیں ہوا نا. حسین سے گوارا نہیں ہوا کہ میرے سامنے, میرے گھر میں میری بیویاں ہیں, میری بہنیں, میری بیٹیاں ہیں, کوئی میرے گھر میں داخل نہ ہو. اب سمجھ میں آیا علی کی مظلومیت کیا ہے؟ ابوہما افضلہما, ان کا بابا ان دونوں سے افضل. بدر نہیں, احد نہیں, خیبر نہیں, خندق نہیں, یہ تو ادنا سے کمالات ہیں علی کی شجاعت کے. علی کی شجاعت دیکھنے تو اس وقت دیکھو, اشجع الناس من غلب ہوا ہو, انسانوں میں سب سے زیادہ شجاع اور بہادر وہ شخص ہوتا ہے جو اپنے نفس پر غالب آ جائے. فاطمہ دختر رسول گھر کے اندر ہو, لوگ دروازے پہ آگ لے کر آ جائیں اور سب یہ جانتے ہیں کہ اب تو تلوار ضرور نکلے گی علی کی, اور ادھر تلوار نکلی ادھر اسلام ختم, ادھر تلوار نکلتی ادھر گھٹنیوں چلنے والا اسلام مدینے کی گلیوں میں تڑپ رہا ہوتا, خون کی ندیاں بہ جاتی. یہ تھا وہ امتحان جو سوائے علی کے کائنات میں کوئی نہیں دے سکتا تھا, کہ دروازے پہ آگ بھی لگی, لوگوں نے جلتا ہوا دروازہ دختر رسول کے پہلو پر بھی گرایا, محسن بھی شہید ہوا, معصومہ کی پسلیاں بھی شہید ہوئی, لیکن علی بتا رہا ہے دنیا کو, اشجع الناس, میرے لیے سب سے اہم چیز میرے بھائی, میرے حبیب رسول خدا کا دین ہے, اگر تلوار نکالوں گا سب ختم ہو جائے گا. یہ سبب تھا ابوہما افضلہما, کیونکہ علی نے وہ امتحان دیا جو کوئی بھی نہیں دے سکتا تھا, وہ امتحان دیا علی نے. میں پڑھتا چلا جاؤں, میں نے پڑھی ہے بہت مجالس پہ کہ کتنی کربلائیں تو میں پیش کر سکتا ہوں آپ کے سامنے علی کی, کتنی کربلائیں ہیں جو علی کے سامنے پے در پے پے در پے پے در پے ایک کے بعد ایک کے بعد ایک آتی چلی گئی. وہی علی رات کی تاریکی میں فاطمہ کو دفنا کے اپنے پر الزام لے رہا ہے سب کا, انہیں نے دختر رسول کے جنازے میں کسی کو شریک نہیں ہونے دیا. بہت پروپیگنڈا تھا علی کے خلاف, میں آپ کو کیا عرض کروں, لیکن علی کی وصیت کس کی تھی؟ فاطمہ کی. رات کی تاریکی میں میرا جنازہ فلا فلا فلا, یہ کوئی میرے جنازے میں نہ آنے پائے, کوئی میرے جنازے میں شرکت نہ کرنے پائے. اور پھر اس کے بعد علی کو نشانہ بننا پڑ رہا ہے سارے مدینے کے لوگوں, اور اسی میں ان بچوں کی تربیت ہو رہی ہے علی کے. اور علی تمنا میں, اگر محاذوں پہ جا رہا ہے تو اس تمنا میں جا رہا ہے کہ شہادت مل جائے. احد میں جناب حمزہ کی شہادت پہ افسردہ ہوئے تھے نا مولا کائنات, اور پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول سے کہ اے حبیب خدا کیا میری قسمت میں شہادت نہیں؟ اور پھر اللہ کے رسول نے بتایا تھا کہ علی کیا ہوگا اس دن جب تمہارے سر کے خون سے تمہاری ریش سرخ ہو جائے گی, تمہاری ریش سرخ ہو جائے. کیسا اس دن کے انتظار میں علی جی رہا ہے کہ وہ دن کب آئے گا, وہ دن کب آئے گا, آخر وہ دن آیا. اور علی کو معلوم ہے کہ آج صبح کیا ہونے والا ہے, 18 کو افطار کیا ہے اپنی صاحب چھوٹی صاحبزادی جناب ام کلثوم کے گھر میں, اور رات بے چینی سے علی, اور بے چین, لیکن بے چین کیوں, بے چین رات طویل ہو گئی کٹ نہیں رہی علی سے, یہ آج رات اتنی طویل کیوں ہو گئی, بار بار رات کو دیکھیں ختم کیوں نہیں ہو رہی, کیونکہ جانتے ہیں کہ علی آج کامیابی میرے قدم چومے گی. آخر صبح ہوئی, علی نکلے گھر سے, کبھی بطخوں نے روکا, کبھی پرندوں نے روکا, کبھی دروازے کی کنڈی ابا میں پھنس کے کہہ رہی ہے کہ نہ جائیے مولا, آج کی صبح نہ جائیے. لیکن علی سب کو چھوڑ کر یوں کہیے کہ سب کو ودا کر کے پہنچے, ضربت لگی, اب آئیے. ضربت کے بعد بیٹے امام حسن کو تو چھوڑ دیا نا کہ نماز پڑھا کے آنا, باقی سب بیٹے اور آپ کے انصار یہ زخمی حالت میں مسجد کوفہ, آپ میں سے اکثر نے دیکھی زیارت کی, جس نے نہیں کی پروردگار سب کو زیارت نصیب فرمائے. وہ گھر کا فاصلہ کتنا بھائی, مین روڈ سے ایسے نکال کے لائے لا رہے, لیکن جو ہی گھر کے نزدیک پہنچے علی نے غش سے آنکھیں کھولی, چلا کر کہا بس کوئی آگے نہیں جائے گا, یہاں سے آگے صرف میرے بیٹے جائیں گے. سب نے کہا اسبغ ابن نبات ابھی ساتھ ہیں, سب ساتھ ہیں کہ مولا
ये वक्त ऐसा नहीं हमें साथ जानते का, नहीं घर में मेरी बेटियां हैं, घर में मेरी बच्चियां हैं, मुझे इस हालत में देखेंगी तो मुझे खौफ है कि कहीं उनके गिरिए की आवाजें बुलंद ना हो जाएं और ना महरम उनके गिरिए की आवाज सुन। कितना एहतमाम किया मेरे मौला ने, कोई मेरे बच्चों के गिरिए की आवाज ना सुने। कूफा है ये, कूफा 40 हिजरी का कूफा है ये, 40 हिजरी का कूफा। ए मौला आज आप इतना एहतमाम कर रहे हैं, सब आपको आपने रोक दिया कोई जैनब के गिरिए की आवाज ना सुने। ये एहतमाम पहले भी किया था ना, फातिमा का जनाजा जब रात की तारीख में निकले थे, बच्ची रोती हुई आई थी, अली वापस गोद में उठाकर ले गए थे, कहा था मेरी बच्ची रात तारीख सही कोई सुनने वाला भी नहीं, लेकिन उसके बावजूद तेरे बाबा को गवारा नहीं कि तू इस तरह रोती हुई घर से निकल आए। कितना एहतमाम करें मौला, ये 40 हिजरी है, जरा आइए 61 हिजरी के कूफे में। आज कूफा भरा हुआ है, बाजार भरे हुए ठट के ठट, हुजूम अजदहाम, और उसमें अली की बेटियां लाई जा रही हैं। अली और बतूल की बेटियों को लाया जा रहा है, मुनादी निदा दे रहा है, आओ लोगों आओ, जिसे अली और रसूल की बेटियों का तमाशा देखना हो। और अली की बेटियों का यह आलम है, जो इस कूफे की शहजादियां थी उसका इनका यह आलम है कि हाथ पसे पुछ बंधे हुए, बालों से अपने चेहरों का पर्दा किया हुआ है और आवाज दे रही है, वाह मुस्तफा वाह हैदरा, ए नाना मोहम्मद मुस्तफा, ए बाबा हैदर करार, आओ देखो ये आपकी उम्मत आपकी बच्चियों के साथ क्या सलूक कर रही है। محمد وآل محمد ہمارے اس قلیل عمل کو قبول فرما لے، اپنی حاجات اپنی امام زمانہ کے توسل سے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، عزاداران حسین کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، جو مومنین عزادار ہونے کے جرم میں شہید کر دیے گئے انہیں شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرما، جو بیمار ہیں زخمی ہیں بے حق کے بیمار کربلا، خاص میری والدہ کو ڈاکٹر ریحان اعظمی کو سب کو شامل کر لیجیے، جس کا بھی کہیں کوئی مریض پروردگار بے حق کے بیمار کربلا سب کو صحت قابلہ عاجلہ تھا، بار الہ جو اسیر ہیں بے حق کے اسیران کربلا جلد از جلد ان کو قید سے رہائی عطا فرما، معبود جن ظالموں سے صفاق درندوں سے ہمارا مقابلہ ہے سامنے، معبود ہمیں ثابت قدمی عطا فرما، بار الہ ان صفاق درندوں کو جس طرح شکست ہوئی ہے دنیا کے دوسرے علاقوں میں اسی طرح اس عرض پاک پر بھی انہیں شکست فاش دوچار کر دے، معبود یہ ہمارے ہزارہ کے کارکن مزدور تھے بیچارے، کانکن مزدور تھے کانکنی کرتے تھے، معبود ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما اور ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرما، ہمیں حالات کو سمجھنے کی اس کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اس ملک کے صاحبان اختیار کو صحیح وقت پہ صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما، اگرچہ کہ امید نہیں ہے مگر تو اسے دعا کرتے ہیں پروردگار انہیں توفیق دے دے، ان بدبختوں کو توفیق دے دے، میں تو یہ کہتا ہوں ان بدبختوں کو توفیق دے دے کہ ہماری خاطر نہ صحیح اس ملک کی خاطر، اس ملک کو جو تباہی کے دہانے پر پہنچائے، اگر اس ملک سے ان کو محبت وہ بھی نہیں ہے مجھے، میں جانتا ہوں وہ بھی ان کو نہیں ہے، اس کی خاطر یہ کچھ اقدامات اٹھا لیں، ورنہ ہمارا کچھ نہیں ہوگا، الحمدللہ ہم 1400 سال سے ساری چیزیں دیکھتے چلے آ رہے ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہوگا، ہاں ہم پر ہم سے ٹکرانے والوں کو ضرور اللہ نے رسوا کیا، بار الہ ان ظالموں کو رسوائی عطا فرما، ہم اس قابل نہیں اس قابل بنا دے جب تیری آخری عزت کا ظہور ہو ہم اس کے ادنا سے سپاہیوں میں شامل ہو سکے۔ یہ مرحوم جس کے اسال ثواب کی مجلس قاسم حسین رضوی ابن مرحوم سید بشارت حسین رضوی، ان کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما، معبود ان کے پسماندگان کو اولاد کو خاص طور پہ اولاد کو صبر جمیل عطا فرما، اور زندگی میں جو حق ادا کرتے رہے مرنے کے بعد جو ان کے حقوق ہیں وہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، تاجیل فرما ظہور امام زمانہ میں آپ سے درخواست کروں گا سید قاسم حسین رضوی ابن سید بشارت حسین رضوی کے اسال ثواب کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ 3 بار سورہ توحید کی تلاوت فرما دیجیے گا، اور تمام شہدا اور خاص طور پہ کل کے شہدا کو بھی شامل کر لیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمة.